बहुत लोगों का ये सवाल रहता है कि सर हम पूरे दिन डाइट अच्छे से करते हैं पर जो हमारा स्नैक्स टाइम होता है 5 से 8 इवनिंग में, उसमें हम ऐसी चीजें खाते हैं लाइक बर्गर पिज्जा, उससे हमारी जो डाइट है वो खराब हो जाती है। तो उसका मैं आंसर आपको इस वीडियो में देना चाहूंगा कि आपका जो बेस्ट अल्टरनेटिव है वो है चना चाट। चना चाट आप घर पे भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको चना आपको सुबह बॉईल करना पड़ेगा, उसके अंदर हल्का सा नमक डालकर आप वेजिस ऐड करिए। चना जो है वो हाई इन प्रोटीन सोर्स है और जो आपकी वेजीज है वो आपको फुलफिल रखेंगी। सो दिस इज द बेस्ट अल्टरनेट फॉर योर स्नैक्स टाइम। इससे क्या होगा, आप अपनी डाइट पे भी रहेंगे और आपका जो भी एक्स्ट्रा कैलोरीज आप नहीं ले पाएंगे, जिससे कि आपका जो भी गोल है वेट लॉस फैट लॉस वो अच्छे से अचीव हो पाएगा।